अब मैं बाहर से रेडीमेड लाओ के सियूँगी। मशीन मेरे पास न था, पर अब मेरे पास मशीन है, तब मैं मेहनत मजदूरी करके मेरी बच्ची के पीछे पैसा लगाऊंगी, उसको पढ़ाऊंगी और आगे बढ़ाऊंगी। और बहुत आपकी मेहरबानी, आपने मशीन ये दिया हमको, इसके लिए आपके बहुत बड़ी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। आपको और रोजी में बरकत दे। तो आप ऐसी दूसरी भी औरतों को, लड़कियों को जिसके ज़रूर है मशीन की, जो पैसा कमाना चाहती है, वो भी रोजी में वो भी पैसा कमावे, तो पैसे की मेहनत करे। और मैं चाहती हूँ कि सब अपने हाथ से कमावे, खावे, उनके बच्चों को पढ़ावे। और अब ये मेरा एक रोजी का साधन है, मैं इस पर कमाती हूँ और मेरी लड़की को पढ़ाती हूँ। अब मैं मेरी बच्ची को इस पर पढ़ाऊँगी, ज़्यादा पढ़ाऊँगी, उसकी जो उम्मीद ख्वाहिश है वो मैं पूरी करूँगी। बस वही मेरी तमन्ना है कि सब इस तरह अपने बच्चों को आगे बढ़ाए, पढ़ाए और मेहनत करे।